दीदी आप काम पर क्यों नहीं आई? नहीं भैया मैं नहीं आ रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ना बहुत बारिश हो रही है। कहाँ है बारिश? यहाँ तो नहीं हो रही। आपको क्या झूठ लग रहा है क्या? मैं झूठ बोल रही हूँ। एक काम करो, मैं वीडियो कॉल करता हूँ, मुझे देखना है बारिश। हाँ ठीक है करो तो। हाँ हाँ मैं अभी कर रहा हूँ। फिर करो तो करो। उठाइए उठाइए। शीला। कहाँ है बारिश कहाँ है? हेलो भैया देखो यहाँ पे कितनी बारिश हो रही है। भैया मैं क्या झूठ बोलती हूँ क्या? मैं क्यों झूठ बोलूंगी? मुझे झूठ बोलने का कोई शौक नहीं चढ़ा है। और झूठ बोल के क्या मिलेगा मुझे? आज बुधवार है भैया, मैंने झूठ नहीं बोलती। आपको क्यों लगता है ऐसे मैं झूठ ही बोलती रहती हूँ? हाँ देखो कितनी बारिश है यहाँ पे। देखो मैं तो हवा से ना उड़ जाऊंगी यार भैया। ये देखो। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ। भैया बहुत बार से मैं जा रही हूँ घर में। ठीक है बाय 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 बाय। हो गया ठीक है। ये लो, ये 100 रुपए सब में बांट लो। ठीक है जाओ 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 मजे करो। 10 10 रुपए हाँ, बाकी के ला के देना।